आज मेरा सीन बना भाई पिज्जा खाने को। हम लोग जा रहे हैं रात के 2 बजे पिज्जा खाने के लिए। वेलकम करता हूँ आपको अहमद के 13वें मिनी व्लॉग में। अगर आप मेरे व्लॉग पर नए थे व्लॉग को लाइक करो, कमेंट करो, आगे दोस्तों के साथ शेयर करो। तो फाइनली गाइस हम तीनों इकट्ठे हो चुके हैं। दिन में हम लोग बैठ गए भाई बाइक पर। चलो भाई चलो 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 चलो। इतनी देर तक हम चीजें से पहुंचते हैं। वीडियो को लाइक करो, कमेंट करो, आगे दोस्तों के साथ शेयर करो। फिर फॉलो के बाद हम लोग आ चुके हैं चीजेस की ब्रांच पर। आते ही हमने यहाँ पर बाइक पार्क की और हमारा आगे का सफर शुरू हो गया। तो फाइनली गाइस हम लोग पहुंच गए चीजेस की दूसरी ब्रांच पर। यहाँ से पिज्जा खाना चाहते तो आपको भी टाइम से आना होगा यहाँ पर। ऊपर आते साथ ही गाइस हमें भाई ने यहाँ पर मेन्यू दिया और हमने यहाँ पर मेन्यू को देखना शुरू कर दिया। मेन्यू देखते साथ ही हमने यहाँ पर चिकन टिक्का ऑर्डर कर दिया। पिज्जा ऑर्डर करने के बाद हमने यहाँ पर थोड़ा सा वेट करना शुरू कर दिया। करने के बाद भाई ने हमारे चिकन टिक्का पेश कर दिया, जिसको मैं देखकर बहुत ही ज्यादा खुश हुआ। पहले पिज्जे की एक स्लाइस मैंने अपनी प्लेट में डाल ली और इसको मैंने खाना शुरू कर दिया। खाने से पहले मैंने केचप पर यहाँ पर अपने नाम का पहला कैपिटल वर्ड डाला। डालने के बाद मैं यहाँ पर फारिग और मैंने यहाँ पर बोतल को अपने हाथ में मेरी बोतल को पीना जाए। फिर मैंने अपनी बोतल पकड़ते ही भाई मुझे बहुत ज्यादा सुकून हुआ और इसी सुकून को बर्बाद करने के लिए सामने बिल का आना भी जरूरी था। पिज्जा खाने का टोटल बिल बना भाई 1450 रुपए, बहुत ही मुनासिब दाम में था। बिल पे करने के लिए हमारे पास बिल्कुल भी कैश नहीं थी। इसी पैसे में भी अकाउंट नोट फाउंड का मसला आ रहा और यहाँ से पेमेंट सेंड नहीं हो रही थी। मुझे तो लगा आज यहाँ पर बर्तन धोकर ही जाना पड़ेगा। ये जानकर हम तीनों यहाँ पर बहुत ही परेशान थे। अल्लाह करके यहाँ पर पेमेंट सेंड हो गई और हम यहाँ से बाहर आ गए। साथ ही सबसे पहले अल्लाह ताला का शुक्र अदा किया। बाहर आने के बाद चीजेस को अलविदा किया। विदा करने के बाद वो भी बाइक के पास चला गया। बाइक को स्टैंड से खड़ा किया। को अल्लाह हाफिज करने के लिए मैंने हाथ को खड़ा किया। उसके बाद पेट फुल होने का इशारा किया। ये था मेरा आज का 13वां व्लॉग। होती है मुलाकात 14वें व्लॉग में। तब तक लिए अल्लाह हाफिज।